कितने खूबसूरत नज़ारे हैं। ये पत्ते कितने प्यारे हैं। इस टाइम मैं वलेंशिया में मौजूद हूँ। क्या खूबसूरत अल्लाह ताला ने दरख्तों सरसब्स ग्रीन कितने खूबसूरत लगते हैं ये इन ड्राइव पे राइड करते हुए। ये खूबसूरत पत्ते, ये दरख्त देखिए और कुदरत की रंगीनियों को एंजॉय करें। ये नीला आसमान कुछ पल में रात की तरीके में बदल जाएगा। यही कुदरत का निज़ाम है। यही